हे गाइस, स्वागत है आपका मेडिकल जानकारी में। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे दोस्तों, रात को अचानक खांसी तेज क्यों हो जाती है। यानी रात को जो होती है खांसी बहुत ज़्यादा हो जाती है, तो इसके क्या कारण होते हैं। खांसी होने के दोस्तों कई सारे कारण होते हैं, लेकिन जब रात को खांसी बढ़नी स्टार्ट हो जाती है तो कई लोगों की नींद हराम हो जाती है, तो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम करने लग जाता है। तो इस वीडियो में हम जानेंगे क्या कारण होते हैं और कैसे आप इसका उपाय कर सकते हैं। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। चैनल पर नए हो आप तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और सब्सक्राइब के साथ बेल आइकन को जरूर प्रेस करें, ताकि जब भी हम नई वीडियो अपलोड करें तो आपसे उसका कोई भी नोटिफिकेशन मिस ना हो पाए। दोस्तों, सामान्य तौर पर खांसी के जो लक्षण होते हैं या खांसी के जो कारण होते हैं वो ब्रोंकाइटिस की वजह से होता है, यानी ठंडा गर्म या फिर कुछ भी प्रॉब्लम हो जाती है, लंग्स के इन्फेक्शन हो जाते हैं तो खांसी होने स्टार्ट हो जाते हैं। लेकिन रात में जो खांसी बढ़ने के सारे कारण निकल के आते हैं जो सामान्य से कारण होते हैं और हम लोग उनको इग्नोर कर जाते हैं। अगर आपको भी है खांसी की प्रॉब्लम रात को बहुत ज़्यादा होती है तो आप ये उपाय ज़रूर कर सकते हैं और ये गलती बिल्कुल भी ना करें। जो पहला जो कारण होता है, जिन लोगों को साइनस की प्रॉब्लम होती है उन लोगों को खांसी की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा होती है, क्योंकि जो होती है म्यूकस मेम्ब्रेन जो होता है हमारे गले में फंस जाता है, बलगम वगैरह जम जाता है और नलियाँ जो होती है खांसी की या फिर नली की तो वो ब्लॉक होनी स्टार्ट हो जाती है, जिसकी वजह से खांसी बहुत ज़्यादा स्टार्ट हो जाती है। दूसरे कारण होते हैं म्यूकस का जाना हो, यानी बलगम या कफ का बहुत ज़्यादा जमना, या फिर किसी भी तरह की कंडीशन से आप ज़्यादा यूज़ करते हो तो ये भी कारण होते हैं। या फिर कई लोग करते क्या है कि खाना खाते ही तुरंत लेट जाते हैं। सीधा लेटने से, जैसे आप इस तरीके से लेटते हैं, जो पेट का खाना होता है वो हमारे नीचे की तरफ आता है, जो खाने की भोजन नली होती है वो हमारे जो गले में आ जाती है, जिसकी वजह से गले में जलन होना, बलगम होना, या एक तरीके से कहीं जो पेट का एसिड होता है वो हमारे गले में आ जाता है और गले को परेशान करने लग जाता है, जिसकी वजह से हमें खांसी उठनी स्टार्ट हो जाती है। तो ये भी कारण होते हैं। और भी कारण होते हैं जैसे कि कोल्ड ब्रोंकाइटिस होना, यानी एलर्जिक वगैरह की वजह से, एसिड रिफ्लेक्शन की वजह से भी खांसी बहुत ज़्यादा होनी स्टार्ट हो जाती है। सोने की जगह पर, जैसे आपका कोई बेडरूम है कहीं पर भी है तो वहाँ पर आप ज़्यादा सोने से पहले परफ्यूम का यूज़ करते हैं या फिर एयर वेस्ट फ्रेशनर का यूज़ करते हैं तो उसकी एलर्जिक की वजह से भी आपको खांसी बार बार होनी स्टार्ट हो जाती है। तो ज़्यादातर कारण यही होते हैं जो सामान्य से कारण हैं कि आप जहाँ पर रहते हैं वहाँ पर आपको कोई भी परफ्यूम जैसे या फिर जिससे आपको एलर्जी है उस कंडीशन में इसको यूज़ नहीं करना चाहिए। या फिर धूप अगरबत्ती से भी कभी कभी क्या होता है, घुटने स्टार्ट हो जाते हैं, दम घुटना स्टार्ट हो जाता है, जिसकी वजह से खांसी उठनी स्टार्ट हो जाती है। और जो अगर किसी को दिन भर भी खांसी हो रही है, रात भर खांसी उनका बढ़ना इसीलिए हो जाता है क्योंकि आजकल जो हो रहा है मौसम ठंडा हो रहा है, जिसकी वजह से बलगम जो होता है बहुत ज़्यादा गले में जमना स्टार्ट हो जाता है, तो जिसकी वजह से उनको खांसी जो होती है बहुत ज़्यादा बढ़नी शुरू हो जाती है। अब और क्या कारण होते हैं, या फिर जैसे कि आपने कोई मिल्क प्रोडक्ट लिया है, जैसे दूध आपने लिया है सोने से पहले, ठंडा दूध जो होता है वो बलगम जमाने में मदद करता है और आपके जो होते हैं गले में प्रॉब्लम करनी शुरू हो जाती है। हालांकि इसमें आप गर्म दूध का सेवन कर सकते हैं। बलगम और कफ की वजह से जैसे मैंने आपको बता ही दिया है कि खांसी का होने चांसेस ज़्यादा होने हैं। ठंडा खाने की वजह से हो जाता है, क्योंकि जो गले में जो होता है ठंड की वजह से होता है म्यूकस बहुत ज़्यादा बढ़नी शुरू हो जाती है, यानी बलगम जो होता है जमना स्टार्ट हो जाता है, इसलिए प्रॉब्लम होनी शुरू हो जाती है। जैसे ही आप सीधा लेटते हैं तो क्या होता है, बलगम जो होता है जमता नहीं है, बहना शुरू हो जाता है और आपकी गले की तरफ नहीं आता है, जिससे खांसी नहीं हो जाती। या फिर आप कोई दवाई का सेवन करते हैं जिससे आपको एलर्जी हो रही है या फिर कोई भी साइड इफ़ेक्ट इसके देखने को मिल सकते हैं। और कारण होते हैं सामान्य से हैं, जैसे कि बिस्तर जो होता है, कई बार धूल मिट्टी की वजह से, गंदगी की वजह से आपको एलर्जी हो रही है, जिसकी वजह से आपको खांसी जुकाम बुखार होना शुरू हो जाता है। अब हम बात करते हैं कि इसका ट्रीटमेंट आप कैसे कर सकते हैं बिना दवाई के। अगर आपको बहुत ज़्यादा खांसी जुकाम हो रहा है या खांसी बहुत ज़्यादा उठ रही है तो अपने पास एक कफ सिरप ज़रूर रखें, जिससे आपको रिफ्लेक्स ज़रूर मिले, क्योंकि अगर आपको बहुत ज़्यादा खांसी हो गई है रात को तो आप रात भर कहाँ जाएंगे, तो इसलिए आपको जल्दी से आराम देने में बहुत ज़्यादा उपयोगी होगा। और सोने से पहले, आपको खाने से पहले जल्दी सोना नहीं है, मतलब खाते बिल्कुल लेटना नहीं है बिस्तर में। ये दोस्तों पुराने लोगों की कहावत भी है कि तुरंत सोना नहीं चाहिए खाने के बाद, तो कुछ इसी कारण होते हैं, तो ये लॉजिकली सही भी होता है। अगर आप तुरंत सोते हैं तो आपके लिए बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होगा। थोड़ा खाने के बाद वॉक ज़रूर करें, और खाने के बाद अगर आप लेटते हैं तो तकिया जो होता है, पिलो जो होता है, ऊपर की तरफ रखें, ताकि जो पेट का जो एसिड रिफ्लेक्शन होगा वो एकदम से आपके गले में नहीं आएगा और वो नीचे की तरफ बहता रहेगा, तो आपको और प्रॉब्लम नहीं आएगी। इसलिए तक पिलो का जो होता है हमेशा ऊंचा तकिया रखें, जिससे आपको बलगम जमता नहीं है और वो नीचे की तरफ ही बहने लग जाता है, आपको प्रॉब्लम भी नहीं होती है।
बिस्तर को गर्म पानी में 1 वीक में 1 बार ज़रूर धोएं। उसको बाहर मतलब ऐसी जगह पर ना सुखाएं जहाँ पर धूल मिट्टी बहुत ज़्यादा होती है, इसीलिए इसको गर्म पानी से धोएं और ड्रायर में सुखाएं घर के अंदर ही, जिससे आपको प्रॉब्लम नहीं होगी। सोने से पहले आपको स्मोकिंग जैसे अल्कोहल इन चीज़ों का सेवन नहीं करना चाहिए। और बेड में जो बेडरूम में अपने परफ्यूम, धूप या फिर एयर फ्रेशनर्स का यूज़ बिल्कुल ना करें, इनसे भी आपको प्रॉब्लम हो सकती है। ठंडा दूध रात को ना पिए या ठंडी चीज़ें कुछ भी ना खाएं, जैसे दूध हो गया, मट्ठा हो गया, मक्खन हो गया, जो ठंडी चीज़ें होंगी फ्रिज की कुछ भी चीज़ें ना खाएं, इससे आपको और ज़्यादा प्रॉब्लम हो सकती है। गर्म से गर्म चीज़ों का ज़्यादा से ज़्यादा सेवन करें। तुरंत नहीं सोना है जैसे मैंने आपको बताया है। और हो सके तो अगर आपके गले में बलगम ज़्यादा जम रहा है तो सोने से पहले हल्का गर्म पानी करें और नमक डाल के उसमें गरारे आप इसमें कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप अपने खांसी को रोक सकते हैं। और यही कारण होते हैं रात को खांसी बहुत ज़्यादा होने के। और साथ में आप जैसे घर में अदरक वगैरह रहता है तो उसमें भी आप इसमें यूज़ कर सकते हैं। गर्म चीज़ों का ज़्यादा से ज़्यादा सेवन करना है, क्योंकि सर्दियाँ इस समय चल रही हैं तो आपको इसी तरीके से प्रॉब्लम भी हो सकती है। तो दोस्तों ये था कुछ जल्दी खांसी ठीक करने के या फिर रात को बहुत ज़्यादा खांसी क्यों होती है उसके कारण होने के, वो भी मैंने आपको बता दिया और साथ में आपको उपाय भी बता दिए हैं। और इसमें आप मेडिसिन का ज़रूर से ज़रूर सेवन ज़रूर कर लीजिएगा। अगर वीडियो में कोई डाउट रह गया हो तो आप हमें कमेंट में पूछ सकते हैं। पर्सनल मैसेज के लिए इंस्टाग्राम पे, फेसबुक पे फॉलो कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है। मिलते हैं पर नई वीडियो में। ओके बाय, टाटा एंड थैंक यू फॉर वॉचिंग।